हेलो दोस्तों। आज एक बार फिर से एक नया चैलेंजिंग वीडियो लेकर आया हूँ। ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, ये ब्लूटूथ स्पीकर का किट है, चाइनीज। और इसमें एक प्रॉब्लम था, इसके बारे में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। एक्चुअली ये पीसीबी वर्किंग कंडीशन में था, बस इसमें प्रॉब्लम ये था कि इसमें स्लो मोशन साउंड का इशू हो रहा था। मतलब स्लो मोशन साउंड बोले तो धीमा धीमा साउंड। जैसे स्टार्टिंग के समय कोई भी जनरल ब्लूटूथ किट अनाउंसमेंट मतलब होता है कि द ब्लूटूथ डिवाइस इज़ रेडी टू पेयर, लेकिन इसमें इस तरह का ऐसा प्रॉब्लम था, जैसे द ब्लूटूथ डिवाइस इज रेडी टू पेयर, ऐसा साउंड आता था। और कनेक्टिंग इशू था, ये कनेक्ट भी नहीं हो पा रहा था। तो मैंने यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो इसके बारे में सर्च किए, स्लो मोशन साउंड प्रॉब्लम लिखकर, कहीं भी हमको सोल्यूशन इसका नहीं मिला। तो मैंने खुद से रिसर्च करना शुरू किया कि आखिर ये प्रॉब्लम कहाँ से आ सकता है। तो मैंने ये देखिए यहाँ पर साउंड ऐसे लगा हुआ था, इसको भी चेंज करके देखा तो पर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, वैसे ही सेम प्रॉब्लम आ रहा था। एक यहाँ पर देखिए क्रिस्टल ऑसिलेटर का जगह है। क्रिस्टल ऑसिलेटर बोले तो ये देखिए यहाँ पर, शायद इसमें ही दिक्कत था। जब मैंने इसे चेंज किया मेरा साउंड सही हो गया, और कनेक्टिंग इशू जो था मोबाइल फ़ोन के साथ, पेयरिंग इशू, वो भी सॉल्व हो गया। अब मेरा ये किट सही से वर्क भी कर रहा है और कनेक्ट भी हो रहा है। अब नॉर्मल साउंड इससे आउटपुट हो रहा है। प्रॉब्लम ऑलमोस्ट सॉल्व हो गया। तो मैंने सोचा इस वीडियो को बनाया जाए। मैं बहुत कम ही वीडियो बनाता हूँ, बस चैलेंजिंग जो होता है, प्रॉब्लम फेस करता हूँ तो उस पर रिसर्च करने के बाद एक बार आप भी अगर ऐसा प्रॉब्लम फेस करते हैं तो ये क्रिस्टल ऑसिलेटर को चेंज करके देखिए। सबसे पहले कोई पुराना किट से निकाल के आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व होगा। ये मेरा रिसर्च करता है, मैं इसे अभी रेडी नहीं किया हूँ। पहले इसका ट्रायल ले लिया था, ये सही हो गया था। सिर्फ रिसर्च के पर्पज़ से इस वीडियो को बनाया हूँ। ये मतलब ये दूसरा किट है, इसके पहले जो किट था इसमें प्रॉब्लम था, तो इसका ऑसिलेटर निकाल के हम उस किट में लगाए हैं। इसका साउंड ऐसी भी निकाल के लगाया था, लेकिन वो साउंड ऐसी भी सही था। तो धन्यवाद मित्रों, एक बार आप भी करके देखिएगा अगर ऐसा प्रॉब्लम फेस होते हैं। प्रॉब्लम था स्लो मोशन साउंड आउटपुट, जैसे द ब्लूटूथ डिवाइस इज रेडी टू पेयर, इस तरह से। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार।